Good morning to all of you. I am Ashwini Garg on behalf of Surat School. Today I will discuss about the topic of the Business Studies Class 12 Human Resource Management. Human resource management means that to manage human resources in the business organization. Firstly, I would tell you about the resources of the business organization. There are two types of the resources: human resources as well as physical resources. In physical resources, we include machinery, raw material as well as money. There are two types of the resources: human resources as well as physical resources. In business organization, various parts of the physical resources in large amount, machinery, raw material, money, these resources are not utilized properly if there is no proper human resource in the business organization. So manpower is known as the human resource. So there are two types of the resources: human resources as well as the physical resources. The human resources is known as the active resource, and physical resources is known as the passive resource. Why? Because the human being in the business organization, employees, worker, manager, actively participate in the business organization to make proper utilization of physical resources, means passive source, raw material, machinery as well as money. All the three resources, physical resources, are fully utilized with the help of the manpower. So the active resources play a very important role in the business organization for the optimum utilization of the physical resources. So it is necessary in a business organization to manage human resource. So in business organization, to manage human resource, we establish a particular department, a separate department in a business organization, with the help of which we can manage the human resource. The department is known as human resource department. This particular department will be controlled and run by, with the help of, a manager whose work is to manage the human resource in the business organization. Means in HR department, the particular person who manages the HR department is known as the human resource manager. The human resource manager manages the human resource effectively as well as complete optimum utilization of the passive resources in an effective way. So there is no wastage of any type of the passive resources. Now, what do you mean by human resource management? Human resource management refers to that part of management process which develops and manages the human element in the enterprise. Means human resource management क्या है? आपकी एक पार्ट है मैनेजमेंट प्रोसेस का.
मैनेजमेंट प्रोसेस में आप फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, तो ये स्टाफिंग का ही पार्ट है। तो मैनेजमेंट की प्रोसेस का पार्ट है विच डेवलप्स एंड मैनेजेस द ह्यूमन एलिमेंट, जिसका मेन वर्क है कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जितने भी ह्यूमन रिसोर्सेज आएंगे उनको मैनेज करना एंड एज वेल एज डेवलप करना, मीन्स उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, उनकी डेवलपमेंट करना इन द एंटरप्राइज विद द हेल्प ऑफ द एचआर डिपार्टमेंट। We perform the various function in the business organization: recruitment, selection, training, development, as well as optimum utilization of the human resources. So, human resource management refers to that part of management process which develops and manages the human element in the enterprise. Now, human resource management also can be define as human resource management refers to that branch of management which is concerned with recruitment, selection, development and optimum utilization of human resources in the business organization. ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट क्या है, इसको हमें मैनेजमेंट की एक ब्रांच मानी गई है क्योंकि इसमें पर्टिकुलर डिपार्टमेंट एचआर मैनेजर को अपॉइंट किया जाता है विच इज कंसर्न विद रिक्रूटमेंट। आई ऑलरेडी एक्सप्लेन इन अवर प्रीवियस क्लास, रिक्रूटमेंट रेफर्स टू डेट इन विच वी स्टिमुलेट द पीपल टू अप्लाई फॉर द जॉब इन द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन टू फुलफिल द वैकेंट पोस्ट इन द ऑर्गेनाइजेशन। सिलेक्शन टू सेलेक्ट द बेस्ट कैंडिडेट, providing training and development as well as optimum utilization of resources will be made possible with the help of HR department human resource management. Now, evolution of HRM. Evolution of HRM. Evolution of HRM can be divided into three parts. First one is labor welfare stage. Second one is personal management stage. And third one is HRM stage, means human resource management stage. There are three type of the stages in the evolution of HRM: labor welfare stage, personal management stage or HRM stage. Now we will explain three type of the stages of the evolution of HRM one by one. Now first one is labor welfare stage. The name of the stage indicate that its stage is established for the welfare of the labor. So, when we start any type of the business, initially we will start our business at the small scale. कोई भी business अगर starting में start किया जाएगा तो उस business को हम small scale पर start करते हैं। स्मॉल स्केल पर बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए हमारे पास जो पर्टिकुलर एरा एस्टेब्लिश होगा उस एरा को हम क्या बोलते हैं, ट्रेड यूनियन। मींस इन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन द हेड ऑफ द वर्कर्स इज कम अंडर द ट्रेड यूनियन, द मेन वर्कर विल परफॉर्म द वर्क अंडर द कंट्रोल ऑफ द ट्रेड यूनियन। नाउ इन द लेबर वेलफेयर स्टेज वी नीड ए पर्टिकुलर पर्सन हु कैन play an important role as a mediator between the employer and employee. Means जैसे ही हम अपने business को small scale पर start करते हैं तो small scale पर business start करने के case में हमारा जो era establish होगा
उसको हम ट्रेड यूनियन बोलते हैं, और ट्रेड यूनियन एस्टेब्लिश होने के बाद हमें उसको कंट्रोल करने के लिए, उस पर वर्क करने के लिए एक ऐसे पर्सन की नीड है जो एक मीडिएटर का रोल प्ले करेगा बिटवीन द एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय. सो फॉर द मोटिव ऑफ दैट पर्पस वी विल अपॉइंट अ पर्टिकुलर पर्सन इज नोन एज लेबर वेलफेयर ऑफिसर. हम लेबर वेलफेयर ऑफिसर को अपॉइंट करेंगे. द रोल ऑफ द लेबर वेलफेयर ऑफिसर इज टू वर्क इन द फर्स्ट इवोल्यूशन ऑफ द स्टेज इन द लेबर वेलफेयर स्टेज. द रोल ऑफ द लेबर वेलफेयर ऑफिसर इज दैट टू प्रोवाइडिंग वेलफेयर फैसिलिटीज टू ऑल द लेबर एंड वर्कर्स इन द ऑर्गेनाइजेशन. तो लेबर वेलफेयर स्टेज आपकी वो स्टेज है, कभी भी कोई बिजनेस स्टार्ट किया जाए इनिशियल लेवल पर, स्मॉल स्केल पर स्टार्ट किया जाएगा, उस स्मॉल स्केल पर लेबर को कंट्रोल करने के लिए ट्रेड यूनियन बनती है. उस ट्रेड यूनियन के अंदर वर्क करते हुए हमें एक ऐसे पर्सन की नीड अराइज होगी जो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में मीडिएटर का रोल प्ले करता है. उस केस में हम क्या करते हैं, एक लेबर वेलफेयर ऑफिसर को अपॉइंट करेंगे जो इस लेबर वेलफेयर स्टेज को कंट्रोल करता है, परफॉर्म करता है. इसका जो मेन वर्क है वो प्रोवाइडिंग लेबर वेलफेयर फैसिलिटीज टू द लेबर, सभी वेलफेयर सभी लेबर्स को उनकी वेलफेयर फैसिलिटीज प्रोवाइड करना है. आपका लेबर वेलफेयर स्टेज के अंदर लेबर वेलफेयर ऑफिसर का मेन रोल यही है कि वो किसी भी टाइप से आपके लेबर्स की वेलफेयर की फैसिलिटीज प्रोवाइड करेगा. नाउ सेकेंड वन इज पर्सनल मैनेजमेंट स्टेज. इट इज द सेकेंड स्टेज ऑफ द इवोल्यूशन ऑफ HRM. मीन्स वेन द स्केल ऑफ बिजनेस विल इंक्रीज, मीन्स द स्केल ऑफ बिजनेस विल इंक्रीज, देन द बिजनेस विल मूव फ्रॉम स्मॉल स्केल टू द मीडियम स्केल, देन अ फैक्ट्री सिस्टम कम इन द एरिया. जब भी आपके बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में स्मॉल स्केल से आप मीडियम स्केल पर जाओगे तो स्केल ऑफ बिजनेस इंक्रीज होने पर जो सिस्टम आएगा वो आपका कौन सा सिस्टम है, फैक्ट्री सिस्टम. इन फैक्ट्री सिस्टम मैनी पर्सन विल परफॉर्म देयर वर्क अंडर वन रूफ. इस केस में क्या होगा, जो आपका फैक्ट्री सिस्टम है इसमें बहुत सारे पर्सन एक ही रूफ के अंडर रहकर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के हर वर्क को कंप्लीट करेंगे. जब एक ही रूफ के अंडर बहुत सारे पर्सन काम करते हैं तो हमें एक ऐसे पर्सन की नीड अराइज होगी, नीड ऑफ अ पर्सन हु कैन अपॉइंट नंबर ऑफ एम्प्लॉइज इन द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट. एक ऐसे पर्सन की नीड अराइज होगी तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आपके नंबर ऑफ एम्प्लॉइज को क्या कर सके, अपॉइंट कर सके, जितनी भी वैकेंट पोस्ट है वो सारी वैकेंट पोस्ट क्या हो जाए, फिल हो जाए. तो इस पर्पज के लिए हम क्या करते हैं, पर्सनल ऑफिसर को अपॉइंट किया जाएगा. वी विल अपॉइंट अ पर्टिकुलर पर्सन नोन एज द पर्सनल ऑफिसर. लेटर ऑन द पर्सनल ऑफिसर इज नोन एज द पर्सनल मैनेजर. Because in the second stage, personal management stage, we will appoint the personal officer. After some time, the personal officer is known as the personal manager. The role of the personal manager is to only confine. The role of the personal manager is to recruit the employees, select the employees, and as well as place the employees on their related post. तो मींस आपका जो पर्सनल मैनेजर है, मींस पर्सनल मैनेजमेंट स्टेज, जैसे ही आपके बिजनेस का स्केल इंक्रीज होगा आपकी फैक्ट्री सिस्टम जो है एरिया में आ जाएगी. उस वजह से हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में एक ऐसे पर्सन की नीड अराइज हो गई जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक रूफ के अंडर रहते हुए जितने भी पर्सन की रिक्वायरमेंट है उन सभी पर्सन को अपॉइंट करने का काम करेगी. तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, पर्सनल ऑफिसर या पर्सनल मैनेजर को अपॉइंट करेंगे. तो पर्सनल मैनेजर का जो मेन रोल है, इसका रोल जो है वो कन्फाइंड है रिक्रूटमेंट में, सिलेक्शन में और प्लेसमेंट ऑफ द एम्प्लॉय ऑन द रिलेटेड जॉब.
Now, the third stage of the human resource management is HRM stage. HRM stage is also known as the human resource management stage. After the factory system, when the scale of business will increase, means after the medium scale of business, if the scale of business will increase, then change from the medium scale to the large scale. Means that when a scale of business will increase at the large scale, means there is a industry area. In that case, HRM stage, we require a number of person in a business organization, as well as our business will work in a dynamic environment. So there is a change in a fast speed in a particular technology, means new techniques are developed with a fast speed. हमारी जो इस स्टेज के अंदर क्या है, जैसे ही आपका बिजनेस मीडियम स्केल से लार्ज स्केल पे जाएगा, तो आपका बिजनेस डायनामिक स्केल पे काम करता है, तो उस केस में आपकी टेक्नोलॉजी में चेंज होगा और टेक्नोलॉजी में बहुत फास्ट स्पीड से चेंज होता है. तो आप बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में हमें एक ऐसे पर्सन की नीड होगी जो टाइम टू टाइम जितने भी एम्प्लॉइज ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उन्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सके, उनकी डेवलपमेंट कर सके. तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉइज को ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए, डेवलपमेंट प्रोवाइड करने के लिए, अब जो आपका पर्सनल मैनेजर था, जिसे हमें सेकेंड स्टेज में अपॉइंट किया था पर्सनल मैनेजमेंट स्टेज में, उसका एरिया इंक्रीज करना पड़ेगा. अब ये पर्सनल मैनेजमेंट मैनेजर जो है हमें रिप्लेस करना पड़ेगा, मींस आपका पर्सनल मैनेजर अब चेंज होकर क्या बन जाएगा, आपका ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर. मींस वी कैन चेंज आवर पर्सनल मैनेजर, रिप्लेस एज द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर. In that way, we will select a particular manager known as the human resource manager. The role of the human resource manager is to effectively manage the people so that they remain a part of the organization for the long time. तो आपकी जो ह्यूमन रिसोर्स स्टेज है, एचआरएम स्टेज है, ये फाइनल स्टेज है इवोल्यूशन ऑफ एचआरएम. पहले लेबर वेलफेयर स्टेज, सेकंड वन पर्सनल मैनेजमेंट स्टेज, थर्ड इज एचआरएम स्टेज. एचआरएम स्टेज के अंदर क्या है कि जब आपका बिजनेस लार्ज स्केल पर मूव करता है, तो मार्केट में जितनी भी आपकी टेक्नोलॉजी है, न्यू टेक्नोलॉजी, सारी टेक्नोलॉजी फास्ट स्पीड से चेंज होगा. उस केस में हम एक ऐसे पर्सन की रिक्वायरमेंट है, नीड है, जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं उन्हें अकॉर्डिंग टू द चेंजिंग एनवायरमेंट अडॉप्ट कर सके, उन्हें टाइम टू टाइम ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सके, उनकी डेवलपमेंट में हेल्प कर सके. तो उस केस में पर्सनल मैनेजर की जगह हमें एक पर्टिकुलर पर्सन अपॉइंट करना पड़ता है, जिसको हम एचआरएम बोलते हैं, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर. द रोल ऑफ द एचआरएम इज टू दैट इफेक्टिव मैनेज द पीपल सो दैट दे रिमेन अ पार्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन फॉर द लॉन्ग टाइम. वो इस तरह से बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में आपके एम्प्लॉयज को, पर्सन को, पीपल को मैनेज करेगा कि सभी एम्प्लॉयज लॉन्ग टाइम तक ऑर्गेनाइजेशन के पार्ट रहे, जिससे आपकी ऑर्गेनाइजेशन की लेबर टर्नओवर डिक्रीज ना हो, मींस आपकी लेबर टर्नओवर इंक्रीज ना हो, बल्कि आपके एम्प्लॉय लॉन्ग टाइम तक ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबल रहे. तो इट इज ऑल अबाउट द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एचआरएम, एज वेल एज द इवोल्यूशन ऑफ एचआरएम. सो थैंक्स, हैव अ नाइस.